everyone, welcome back to my channel Grow Your Wings. I'm Neha, sing and flying since 13 years. तो दोस्तों today I'm super duper happy. The interviews are back. Cabin crew interviews are back. इतने टाइम से लॉकडाउन चालू था. COVID is still on, but the great news is 2020 खत्म होने वाला है और cabin crew की वैकेंसी निकल चुकी है. तो दोस्तों जिसने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है, मैंने एक डिपार्टमेंट में ऑलरेडी इंडिगो ने हायरिंग चालू कर दी है ग्राउंड स्टाफ के लिए. तो प्लीज़ मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगी, तो प्लीज़ आप लिंक खोल के अप्लाई तुरंत कर दीजिए. तो फाइनली द कैबिन क्रू वैकेंसीज आर बैक. यस दोस्तों, प्लीज़ मेरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए और प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए. कंजूसी नहीं कीजिए. आप जितना सब्सक्राइब करोगे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन आएगा अबाउट करियर, एयरपोर्ट, ग्राउंड स्टाफ एंड एवरीथिंग. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. दोस्तों, इंडिगो एयरलाइंस इज हायरिंग ओनली फ्रेशर्स, नॉट एन एक्सपीरियंस क्रू दिस टाइम, ओनली फ्रेशर्स. और उसका बेस रहेगा हैदराबाद, कोचिन, बैंगलोर एंड चेन्नई. And this is only an online application because of COVID. If your application will be if your application gets selected, you will be shortlisted for the next round, which will be most probably in Jan. Depending COVID के चक्कर में कैसा लेंगे क्या है, but फिलहाल initial process will be only online application form. So please apply right now. The link I will give you in the description box. You can click and apply. अब इसका एज क्राइटेरिया क्या है? द मिनिमम एज हैज़ टू बी बिटवीन 18 to 27. ओनली फीमेल कैंडिडेट शुड अप्लाई फॉर दिस पोजीशन एंड फीमेल कैंडिडेट विथ ओनली इंडियन पासपोर्ट. अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है दोस्तों तो प्लीज़ आप अप्लाई नहीं कीजिए, क्योंकि आप आगे के राउंड्स में नहीं जाने देंगे वो आपको. अगर आपके पास पासपोर्ट है तो आप तुरंत अप्लाई कर दीजिए दोस्तों. अगर आपने अपना पासपोर्ट बनाने भी दिया है, इन प्रोसेस है दोस्तों, तो आपका एक फाइल नंबर या सीरियल नंबर कुछ होगा तो आप डाल के आप फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं. बट नो पासपोर्ट, अप्लाई ही नहीं किया है तो प्लीज़ आप अप्लाई नहीं कीजिए. एंड द मिनिमम क्वालिफिकेशन हैज़ टू बी 10+2 फ्रॉम रिकग्नाइज बोर्ड और यूनिवर्सिटी, बट 10+2 मिनिमम क्वालिफिकेशन होना चाहिए. अब और इसका कम्युनिकेशन, जैसे मैं बोलती आ रही हूँ, यू नीड टू बी फ्लुएंट इन बोथ लैंग्वेजेस, हिंदी एंड इंग्लिश बोथ. So make sure you have a fluent and clarity in speech in both the languages, Hindi and English. Now the minimum height is 155 centimeter according to your weight proportion as per BMI. पर दोस्तों मैं एक आपको बताऊंगी, अगर आपका 1 या 2 kgs अप है तो आप घबराइएगा नहीं. आप अपने, अगर आपके सारे क्वालिटीज़ है, आप कॉन्फिडेंट हो, तो दे विल गिव यू चांस. आप ट्रेनिंग में ही आपको बोला जाएगा कि आप 2 kgs रिड्यूस कर दीजिए और आपको वो चांस देंगे, बट नॉट मोर देन 2 kgs. सो बी केयरफुल अबाउट इट. मेक श्योर यू डोंट हैव अ टैटूज ऑन योर बॉडी लैंग्वेज. यू शुड हैव अ पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज एंड you should be very well groomed during your interview time. I have already made a video, many videos on how to crack GD. Tell me about yourself, कैसा बोला जाता है, tips and tricks for cabin crew interview, और इंडिगो का स्पेशली इंटरव्यू प्रोसेस कैसा है कैबिन क्रू के लिए, क्या क्वेश्चंस है, सब कुछ. तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूँगी, आप क्लिक करके ज़रूर देख लीजिए. और एक प्राइवेट एयरलाइन जो अभी 2017 में चालू हुई है, EMT, विच इज़ एंगेज माई टैलेंट, विच इज़ कैलकाटा बेस. उन्होंने भी अपना रिक्रूटमेंट चालू कर दिया है फॉर कैबिन क्रू. इसका भी लिंक मैं ज़रूर दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में. सो गाइज प्लीज़ apply right now and please like, share and subscribe to my video. I wish you all the best. Take care. See you soon. Bye bye.